Hello, good afternoon, everyone. Yes, good afternoon, all of you. Good afternoon. I hope all are there. I am audible and visible to everyone. Yes. A very good afternoon to all of you. Yes, good afternoon, children. Good afternoon. Good afternoon, everyone. Yes, waiting for your response to start. Come on. So, have you revised your formulae? Good afternoon. Very good afternoon. So, yeah, I was unable to hear you and see your reply on my phone. So, that is why I thought that it has yet not started. So, very good afternoon, Anis, Ishita, Anand, Sayyad, everybody is there. Do you know the name of this series? Do you know the name of this series? Basics of Chemistry, hum kar rahe hain. Kiske liye kar rahe hain, first of all? What is the name of your series? Can you tell me? Hello, Ishita, good afternoon. Can you tell me the name of this series, children? Yes, looking up for your answers. Yes, hello, Anshul. Who can tell me? No. Yes, Romit is right. It is NTSC Head Start. Can you tell me what is the full form of NTSC? National Talent Search Examination. National Talent is what? Like, it's Daily Hunt, India Voice. You see so many live programs on TV. So those television programs are to hunt that talent in singing and dancing. NTSC is the exam conducted by the Government of India to hunt the talent in education. Those children who clear NTSC, they always get priority for everything. So basically, now you are in respective classes, 5th, 6th, 7th or 8th. It is the high time, especially for the students who are in 7th and 8th, to look forward for this exam as well as usse pehle wale SOF. Jo 2021 ke exam ne aapne kiya, ab jo year 2022 ke exams honge November mein, whichever Olympiads are there, we all, both Renu ma'am and you are going to do and die. We are going to take a rank in these examinations. So for that, we are building up our base. So this is about the basics of chemistry. So we are running up the part 6. Earlier, you have done the formulae. So let me welcome you. Renu ma'am, Vedantu Master Teacher welcomes you. This is mentioned here. Children, it has been added up to now 34 years of experience. I know the nerves of the children where they go wrong. Kaha mistakes hoti hain. तो हम उसी को हैंडल करेंगे यस सो वी कम टू द बेसिक्स ऑफ केमिकल इक्वेशन यू हैव डन द फॉर्मूला एवरीथिंग व्हाट इज दिस वर्ड केमिकल मीन व्हाट इज इट यूज्ड फॉर हमें क्यों लिखनी है इक्वेशंस क्या है ये इक्वेशन सी चिल्ड्रन यू सी सो मेनी चेंजेस अराउंड यू दिवाली आती है फायर वर्क्स यू सेलिब्रेट समथिंग फायर वर्क्स यू मेल्ट द आइस श्रेडिंग ऑफ पेपर सो वेरियस चेंजेस आर है means happening around you. Egg is boiling, potato is boiling. You're doing in class 5, 6, 7, everywhere. These are physical changes. These are chemical changes. In physical change, properties of the substance does not change. But in chemical change, the properties of the substance change. Physical change can be reversible or irreversible. You are tearing a paper. It is irreversible. But it is not a chemical change. It is physical change which is irreversible. Melting of ice, physical change, reversible. But there are several changes around us. You run your TV remote with a battery. Right? So, jab aapki cell khatam ho jati hai, to wo finish ho gayi. Chemical reaction ho gaya. Ya to aapke paas do option hai. Aap usko recharge karo agar wo rechargeable hai. Jaise aapka power bank hai mobile ko charge karne ka. इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट करके उसमें केमिकल रिएक्शन होगा या फिर आप सेल को रिप्लेस करो सो बेसिकली इट इज द केमिकल रिएक्शन विच इज टेकिंग प्लेस केमिकल चेंज बॉइलिंग द आइस द एग बॉइलिंग पोटेटो सम रिएक्शन इज टेकिंग प्लेस इनसाइड सो इट इज इंटरेस्टिंग टू नोट दैट दीज केमिकल चेंजेस आर द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शंस दैट टेक प्लेस यू आर बर्निंग अ पेपर पेपर चेंज इन टू एशेज So what has happened basically? क्या हो गया आप ऐश इकट्ठी कर लो को बोलो ये तो फिर से वही पेपर है नहीं उसमें से जलाने के बाद वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन कर गया उसमें से गैसेस निकल गई जो वोलाटाइल थी कैन यू टेल मी द मीनिंग ऑफ वोलाटाइल
Can anybody tell the meaning of volatile? Volatile means what? Don't search on the net. Just write. Volatile mean what? Volatile. Volatile means जो एयर में जिसके वेपर्स चले जाए. यस, जैसे पेट्रोल है, ईथर है, स्पिरिट है, ये वोलेटाइल लिक्विड्स है. नेल पॉलिश रिमूवर है, वो उड़ जाता है. उड़ कहा जाता है, वो रूम टेम्परेचर पर उसकी वेपर्स बन जाती है. पेट्रोल खुला छोड़ दो, आप बोलोगे उड़ गया. उड़ कहा गया, उसके वेपर्स बन गए. इसी तरह जब हम कैंडल जलाते हैं, आप वैक्स इकट्ठा कर लेते हो, आप सोचोगे हम इसकी दोबारा से कैंडल बना दें, ये तो फिजिकल चेंज हुआ. जो हमें वैक्स मिलता है वो कैंडल के मास से कम होता है. उसमें से बहुत सारी कुछ सब्सटेंसेस वेपर्स बन के उसमें से निकल चुके हैं. डाइजेशन ऑफ फूड, यू आर डूइंग इट, इट्स अ केमिकल प्रोसेस. आपने कार्बोहाइड्रेट्स खाए, उस पर एंजाइम टाइलिन ने काम किया, सलाइवा में टाइलिन था, उसने उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट कर दिया. सो देयर आर केमिकल रिएक्शंस टेकिंग प्लेस अराउंड यू, बी इट रस्टिंग ऑफ आयरन, बी इट राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, बी इट कर्डलिंग ऑफ मिल्क. पनीर बनाते हो आप, दही बनाते हो, सब में केमिकल रिएक्शन हो रहा है. सो द प्रोसेस इन्वॉल्विंग अ केमिकल चेंज, जब भी कोई केमिकल चेंज होगा, जिसको हम बोलते हैं ना दवाई रिएक्ट कर गई, ये स्किन पर रिएक्शन हो गया, दैट मीन्स कोई केमिकल चेंज हुआ जिसमें कि कुछ बॉन्ड्स टूटे और कुछ बॉन्ड्स नए बने. दोस्ती के बॉन्ड्स बने. अभी जब दो फ्रेंड्स में कभी तकड़ा सा रिएक्शन हो जाए तो कहते हैं ना आज मैं बहुत रिएक्ट कर गई थी. किसी टीचर ने आपको कुछ कहा, आप रिएक्ट कर गए. फ्रेंड ने आपको कुछ टीजिंग बोल दिया, आप रिएक्ट कर गए. तो रिएक्शन में क्या हुआ, आपका दोस्ती का बॉन्ड टूट गया, राइट? और आपने दूसरी तरफ जाके प्यार का रिएक्शन दिखाया तो आपकी वहां दोस्ती बन गई. तो किसी से आपने अफेक्शन का रिएक्शन दिखाया तो वहां आपका बॉन्ड बन गया. किसी से आपने गुस्से का बॉन्ड रिएक्शन दिखाया तो आपका बॉन्ड टूट गया. सो ड्यूरिंग अ केमिकल रिएक्शन एटम्स में भी ऐसे दोस्ती और लड़ाई होती है. एक कोई मॉलिक्यूल था, उसने कहा नहीं भाई अब साथ नहीं बनेगा, कोई दूसरा आ गया, उसने आके उसको तोड़ दिया, तो और जाकर के कुछ नया बन गया. सो ड्यूरिंग अ केमिकल रिएक्शन, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इक्वेशन अभी, आई एम टॉकिंग अबाउट रिएक्शन, एटम्स ऑफ वन एलिमेंट डू नॉट चेंज इन टू दोज ऑफ अनदर एलिमेंट, ओनली रीअरेंजमेंट टेक्स प्लेस. ये ध्यान रखना, केमिकल रिएक्शन में न्यूक्लियस पार्ट प्ले नहीं करता. ग्रेड 7-8 को अभी आई वाज टीचिंग स्ट्रक्चर ऑफ एटम पढ़ाया, फिर पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स बताया, आपको बताया किसी भी एटम में सेंटर में न्यूक्लियस होता है, उसमें प्रोटॉन्स न्यूट्रॉन्स होते हैं, उसकी बाउंड्री में इलेक्ट्रॉन्स घूमते हैं. अगर न्यूट्रॉन्स या प्रोटॉन्स रिएक्ट कर गए फिर तो न्यूक्लियर रिएक्शन हो जाएगा, बॉम्ब बन जाएगा, एटम बॉम्ब या हाइड्रोजन बॉम्ब, बोलने की बात नहीं है. अगर दो हाइड्रोजन न्यूक्लियर फ्यूज होते हैं तो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होता है, इतनी एनर्जी निकलती है जितनी सन में, वही एनर्जी तो हाइड्रोजन हीलियम में कन्वर्ट हो रहा है कि वो अर्थ तक वो हीट आ रही है, लाइट आ रही है. इसी तरह अगर एटम बॉम्ब टूटेगा, कोई एटम टूटेगा इंटू टू फ्रेगमेंट्स, तो मीन्स न्यूक्लियस ब्रेक डाउन करेगा, न्यूक्लियर फिशन होगा, तो एटम बॉम्ब बनेगा जो हिरोशिमा नागासाकी पर हुआ था. जो केमिकल रिएक्शंस होता है उसमें सिर्फ बाहर के इलेक्ट्रॉन्स पार्ट प्ले करते हैं, जो मॉलिक्यूल है उसके एटम्स में आपस में रीअरेंजमेंट होता है. सो केमिकल रिएक्शन इज बेसिकली, इट इज इन्वॉल्विंग अ रिएक्शन विच इन्वॉल्व्स अ केमिकल चेंज एंड इट इन्वॉल्व्स द रीअरेंजमेंट ऑफ एटम्स. हमें पता कैसे लगता है कि रिएक्शन हुआ? हमें यह कैसे पता लगता है आज पापा ने बेटे को डांटा या मम्मा ने टीवी के आगे बैठने से डांटा और बच्चे ने, लेट अस टेक एनी नेम, रुद्राक्ष ने आज रिएक्ट किया, मम्मा आप तो हमें हमेशा ही ऐसे कहते रहते हो. हमें कैसे पता चला? बाय सीइंग द रेड कलर ऑफ योर फेस, है ना? आप टीवी देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो, पापा आके रिएक्ट किए. कैसे पता चला? पापा की आईज देख के पता लगा. इसी तरह में केमिकल रिएक्शन कैसे पता चलता है? या तो उसमें से कोई गैस रिलीज होगी, या कोई नया सब्सटेंस बनेगा, एफर्वेसेंस होगा, कलर चेंज होगा, कोई मेटल डिसॉल्व हो जाएगा, तो या यस. सो यू कैन कम टू नो अबाउट द केमिकल रिएक्शंस जस्ट बाय एफर्वेसेंस. आपने देखा, आप कभी रॉक सॉल्ट डालना कोल्ड ड्रिंक में, कोका कोला में सॉल्ट डालना,
व्हाट हैपेंस टू द बॉटल? जल्दी बोलो, कोल्ड ड्रिंक में आपने सॉल्ट डाला, क्या होगा बॉटल को? तूफान, झाग, जैसे गुस्से का झाग निकलता है. ओके, उसमें से क्या हो जाएगा? एफर्वेसेंस, लॉट ऑफ एफर्वेसेंस विल टेक प्लेस बिकॉज रिएक्शन हैज टेकन प्लेस. यस, यू ड्रॉप इनो इन वॉटर, जू करके मिक्स होता है. व्हाट हैपेंड? रिएक्शन हैज टेकन प्लेस. सो डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ केमिकल रिएक्शन हैपेंस जस्ट विट इज सीन बाय द कलर चेंज, बाय द एवोल्यूशन ऑफ गैसेस, टेम्परेचर चेंज, कोई ठंडे से गर्म हो जाएगा, कोई गर्म से ठंडा हो जाएगा. सो देर आर वेरियस वेज, किसी में प्रेसिपिटेट बन जाएगा. आप दूध में एकदम से लेमन डाल दो या विनेगर डाल दो, एकदम से पनीर अलग हो जाएगा. तो व्हाट विल हैपन? सेडिमेंट हो गया, उसमें से प्रोटीन्स अलग हो गए, राइट? सो वी कैन रिप्रेजेंट द केमिकल इक्वेशंस. तो इन सब जो रिएक्शंस होते हैं, इनको जो हमारा लिखने का तरीका है उसको हम केमिकल इक्वेशन बोलते हैं. यस, डजेंट मैटर, डजेंट मैटर संयुक्त, डजेंट मैटर, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कैरी ऑन, कैरी ऑन. सो कभी कभी किसी का कुछ अर्जेंट है, कोई मिस कर जाए, कोई बात नहीं, बट इन अ वे रेगुलर रहना चाहिए. सो वी कैन रिप्रेजेंट द केमिकल रिएक्शन टू वेज. सॉरी, टू वेज, दैट इज द वर्ड रिएक्शन एंड द इक्वेशन विद द केमिकल फॉर्मूला. लेट्स मूव. जैसे जिंक है, जिंक आप लोगों ने नहीं देखा होगा क्योंकि 2 ईयर्स से तो आपके स्कूल ही नहीं खुले, आप लैब में नहीं गए हो. अगर आप लैब में गए होते आपको दिखाते. जिंक का दिखने में सिल्वर जैसा मेटल पीस होता है जिसके शो पीसेस भी बहुत सारे बनते हैं. और लेबोरेटरी में हम ज्यादातर 3 एसिड्स यूज करते हैं, H2SO4, HCl एंड HNO3. आप ज्यादातर इन्हीं एसिड्स के नाम पढ़ोगे बार बार. दिस इज सल्फ्यूरिक एसिड, HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, HNO3. सो दोज हु आर इन क्लास 5 और 6, या दे कैन नोट डाउन, H2SO4 इज सल्फ्यूरिक एसिड, ओके, एंड HCl इज हाइड्रोक्लोरिक एसिड. ऑल द बेस्ट संयुक्ता फॉर योर स्पोर्ट्स. यस, एंड HNO3 इज नाइट्रिक एसिड. सो जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड जब रिएक्ट करते हैं, ध्यान रखना, जब भी कोई एसिड होगा उसका सॉल्ट बनेगा. पहला नाम इधर से आएगा, दूसरा उसका सरनेम होगा, सरनेम एसिड से आएगा. जैसे कि योर फादर सरनेम इज झा, यू आर वेदांत, सो योर नेम इज वेदांत झा. तो हियर फादर इज फ्रॉम सल्फ्यूरिक एसिड फैमिली, सफिक्स में उसका नाम आएगा. जिंक सल्फ्यूरिक एसिड है तो सल्फेट हो जाएगा, क्लोरिक एसिड है तो क्लोराइड हो जाएगा, नाइट्रिक एसिड है तो नाइट्रेट हो जाएगा. और जब भी मेटल, याद रखना, अभी हम ये रिएक्शंस नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे अच्छे से, जब भी कभी मेटल, बिकॉज दिस लर्निंग वोंट स्टॉप, जब भी कभी मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो वो बनाएगा सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन. दिस विल डू इन मंडेज क्लास की किसके रिएक्ट करने से क्या बनता है, राइट? संयुक्ता बेटा, यू कैन लीव एंड यू कैन सी द रिकॉर्डिंग लेटर ऑन, लेट अस नॉट चैट ओवर हियर, एवरीबॉडी इज गेटिंग डिस्टर्ब. यस, कोई भी, सृष्टि, अवनी, हमें कोई भी क्लास में बात कर सकते हो. आप तो क्लास में एक दूसरे को जानते हो, राइट? अगर कोई ऐसी बात है तो यू कैन टेक द मेल ऑफ गुड स्टूडेंट फ्रॉम ईच अदर. रिधि मैम से, हम मेरे से पूछ सकते हो. या यस, हाइड्रोजन सल्फाइड होता है, वेदांत तिवारी, नॉट हाइड्रोसल्फाइड. सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला H2SO4 है, हाइड्रोजन सल्फाइड का फॉर्मूला H2S है, दोनों अलग है. तो अगर हम इसे रिएक्शन में लिखना है तो हम जिंक को Zn लिखेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड को H2SO4. जिंक सल्फेट कैसे लिखना है? अब बताओ फॉर्मूला, जिंक की वैलेंसी कितनी है? 2. SO4 की वैलेंसी कितनी है? 2. वैलेंसी इज क्रॉस. अब देखो सारा कनेक्शन कैसे है. जैसे आप पहले अल्फाबेट सीखते हो, फिर वर्ड सीखते हो, फिर वर्ड से सेंटेंसेस बनाते हो, सेंटेंसेस से एसे बनाते हो, इसी तरह आपने पहले सिंबल्स याद किए, सिंबल्स के बाद वैलेंसीज याद की, वैलेंसी के बाद फॉर्मूला लिखना सीखा, तो फॉर्मूला आ गया ZnSO4 प्लस H2 एंड इक्वेशन बन गई. यस, डन. सो नाउ यू नो हाउ टू राइट अ इक्वेशन. सो दिस इज कॉल्ड एज द वर्ड इक्वेशन एंड दिस इज कॉल्ड एज द सिंबल इक्वेशन. अब इक्वेशन लिखने में हमें यह भी देखना पड़ता है कि अगर जिंक का इधर 1 एटम है तो राइट हैंड साइड पर भी 1 हो, इधर 2 हाइड्रोजन है तो इधर भी 2 हाइड्रोजन, इधर SO4 का 1 रेडिकल है तो इधर भी SO4 का 1 रेडिकल, या ये कह सकते हैं 1 सल्फर 1 सल्फर, 4 ऑक्सीजन 4 ऑक्सीजन.
सो इट हैज टू बी इक्वल ऑन बोथ द साइड. जो पहले वाले होते हैं दे आर कॉल्ड एज अ रिएक्टेंट्स. जो हमें रिजल्ट मिला है दैट इज कॉल्ड एज द प्रोडक्ट. अभी क्विज आने वाली है, मेंटी क्विज ऑन फॉर्मूला, राइट? तो थोड़ा सा ये पता चलेगा आप कितना रिवाइज करके आए हो. फिर उसके बाद वी विल गो फर्दर फॉर द सेशन. और बहुत इंटरेस्टिंग सेशन है. सो बी देयर, डू नॉट लीव द सेशन कि भाई बस हो गया, पेशेंस नहीं रहा. जो पेशेंस रखेगा वही सीखेगा. आई होप मेंटी रन्स टूडे. कल तो फेलियर हो गया था मेंटीमीटर का, इट कुड नॉट रन. सो लेट अस सी इफ ऑल कैन स्विच ओवर टू मेंटी. इवन आई विल हैव टू, या वन मिनट. या सो स्विच ओवर टू मेंटी, सी इफ यू कैन अपलोड मेंटी टूडे. यस. सो संग्राम क्लास में डाउट्स आंसर करेंगे. 4211-3384, 4211-3384, 4211-3384, 4211-3384. Yes. 4211-3384. Good numbers. Come on, waiting further. Chalo, let us enter. Easy quiz है, बिल्कुल easy. सब लोग answer करेंगे. और किसी ने भी, okay, you are the burger. किसी बहुत fast है, 1 minute time. 4211-3384. Formula of magnesium sulfate is. जल्दी से answer. अगर आप search करोगे तो answer नहीं impose कर पाओगे. Come on, quick. You have to come on the leaders board. आता सबको है. I want time. किसको लग रहा है कम? Formula of magnesium sulfate. Come on. क्विक, सबको आता है बट लीडर्स बोर्ड पर आना है. सबको आता है, लीडर्स बोर्ड पर आना है. कम ऑन क्विक. बस चैट के चक्कर में नहीं रहना, आंसर करते जाना. चैट के चक्कर में नहीं रहना है, आंसर करते जाना है. मैग्नीशियम की वैलेंसी 2. यस यस. कम ऑन, कम ऑन क्विक. एवरीवन हैज वोटेड एंड आई गॉट 26 करेक्ट आंसर्स. यस इट इज MgSO4. दोनों की वैलेंसी 2 है. Get ready for the second question. Fastest fingers coming up. 4211-3384. Next question. Caustic soda is. Caustic soda. ये common name है, ये chemical name नहीं है. This is a common name. Yes. I hope everybody can answer. Children have answered, Bhavika. Children have answered. आप अपनी तरफ से check करो बेटा mentimeter and the internet. Come on. कॉस्टिक सोडा इज. अदरवाइज आप आंसर करते रहना इधर पर. यू जस्ट कीप ऑन चेकिंग वेदर यू आंसर करेक्ट और नॉट. नोटबुक पर लिखते जाओ अपने आंसर्स जिनका मेंटी नहीं लोड हो रहा है. कम ऑन. यस, जिनका मेंटी नहीं लोड हो रहा है दे कैन राइट द आंसर ऑन द कॉपी. द पर्पज इज यू शुड नो. बाद में मुझे बता देना कि मैम आई गॉट दिस मेनी राइट आउट ऑफ 5. कम ऑन क्विकली, क्विकली. आई एम लुकिंग. 17 सेकेंड्स लेफ्ट. 16, 15, 14, 13. लगता है 1 मिनट टाइम ज्यादा हो गया, राइट? पर जिसको खुद आता होगा वही लीडर्स बोर्ड पर आएगा. सर्च करके नहीं दिस टाइम. या एवरीवन हैज वोटेड. सो 20 चिल्ड्रन आंसर कर रहे. कॉस्टिक सोडा इज NaOH एंड कॉस्टिक पोटैश इज KOH. सो आई गेट साध, रोमित, इशिता हल्स्टर, एनिस, गायत्री, तपस्या, संयुक्ता, थॉमस, होमर. सो दैट्स वेरी गुड. सो वेरी गुड, वेरी गुड. साध, रोमित एंड इशिता, थैंक यू. चलो आगे चलते हैं. अभी 3 क्वेश्चंस बाकी हैं इस वाली मेंटी में. कम ऑन क्विक, क्विकली, क्विकली. यस, नेक्स्ट वन. ZnSO4 इज ऑल्सो कॉल्ड. थोड़ा ये कॉमन है, ये मैम ने नहीं बताया आपको, लेकिन आपके चारों तरफ जो भी पढ़ाई चलती है उसमें से आपने कहीं पढ़ा हो. ग्रीन विट्रियोल, व्हाइट विट्रियोल, ब्लू विट्रियोल, पोटैश. एक मैं बता दू, पोटैश इज KOH. पॉट वर्ड जहां आएगा दैट इज पोटेशियम से. सोडा वर्ड जहां आएगा सोडियम से, Na से. नाउ हियर यू हैव टू टेल व्हाइट विट्रियोल. यस, कम ऑन. और जिसने आंसर कर दिया वो मुझे ये बता दो कि ब्लू विट्रियोल का फॉर्मूला क्या है. यस युगराज, गलत आंसर्स नहीं बताओ भाई. प्लीज डू नॉट आंसर ओवर हियर, यू माइट बी रॉन्ग. और बाकी लोगों ने आपको फॉलो कर दिया तो उनका आंसर रॉन्ग हो जाएगा. यस, come on, come on, quickly. Parth Arya is answering me. Okay. Sorry.
चलो अभी बता देते हैं बस जल्दी से, और अपनी नोटबुक लेके बैठना, उसमें लिखते जाना जो मैम बोलेंगे, क्योंकि मैम रिपीटेड क्वेश्चंस पूछते हैं, हो सकता है नेक्स्ट मेंटी में फिर वही पूछ ले। सो इट इज व्हाइट विट्रियॉल ऑप्शन बी, ZnSO4 इज व्हाइट विट्रियॉल, ब्लू विट्रियॉल इज CuSO4.5H2O एंड ग्रीन विट्रियॉल इज FeSO4.7H2O, राइट। सो ब्लू विट्रियॉल इज CuSO4.5 एंड ग्रीन। नाउ फॉर्मूला क्विक लाइम सबको आता है, जल्दी से, पोटेशियम K2O, MgO, Na2O, Ca। क्विक लाइम 100% करेक्ट होना चाहिए सबका। आई कैन सी 53 चिल्ड्रन आंसरिंग, एवरीबडी शुड गिव द करेक्ट आंसर। यस, कम ऑन, क्विक क्विक क्विक, फॉर्मूला ऑफ क्विक लाइम, सर्च नहीं मारने का है, नहीं तो फिर आंसर लेट हो जाएगा। यस, फॉर्मूला ऑफ क्विक लाइम, कम ऑन, बी ट्रू टू योर सेल्फ। नेट पर तो सब कुछ अवेलेबल है, हमारे इधर क्या अवेलेबल है, यहां से सीखना है, नहीं आता तो सीखेंगे, लिखेंगे, हर बार हम फाइव फॉर्मूले याद करेंगे, फाइव कॉमन सॉल्ट्स। आपको पता है 12th में जरूर से नीट या जेई में क्वेश्चन आता है, और बच्चों को तब सॉल्ट्स याद नहीं होते हैं, तो उससे पहले हम आपको याद करा देंगे। इसको बोलते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, आपकी गलती नहीं होगी कभी भी, हम पहले से प्रिपेयर करके जाएंगे। वेदांतु हैज लॉट टू टीच यू। 32 चिल्ड्रन आंसर करेक्ट, इट वॉज CaO, इट वॉज CO, कैल्शियम ऑक्साइड, क्विक लाइम। विद वॉटर इट फॉर्म स्लेट लाइम CaOH होल ट्वाइस। माई नेट कीप्स ऑन डिसकनेक्टिंग, कोई बात नहीं भाविका, अपना थोड़ा ना ब्रॉडबैंड ठीक कराओ, अभी रिसेंटली माइन वॉज ऑल्सो हैपनिंग, देन आई टुक अ स्पीड ऑफ लाइक 200 Mbps। सो एक बार बात करो अपने नेट वाले से कि वाई इट गेट डिसकनेक्टेड, क्योंकि सिर्फ आपको यूट्यूब सेशन के लिए ज्यादा स्पीड चाहिए थी होती है, बाकियों में तो चल जाता है। सो वैलेंसी ऑफ एमोनियम आयन इज 1 एंड सल्फेट आयन इज 2, देन फॉर्मूला ऑफ एमोनियम सल्फेट इज, फॉर्मूला ऑफ है वो 1 नहीं है, फॉर्मूला ऑफ एमोनियम सल्फेट इज। यस, इजी था, इससे मुझे बस ये चेक करना है किसको सिंबल्स याद है। यस, किसको सिंबल्स याद है, यस सिंबल्स किसको याद है बेटा। मैक्सिमम यू नीड द स्पीड ऑफ 50, बट आई टुक अ प्लान ऑफ 100 बिकॉज आई हैव टू अपलोड माई वीडियोज, 100 फिर भी नहीं चला तो फिर 200 लेना पड़ा। यस, ऑर्गेनिक इज द स्टडी ऑफ कार्बन एंड इनऑर्गेनिक में जिसमें हम सारी मेटलर्जी पढ़ते हैं। यस, ऑर्गेनिक कंटेन्स ओनली कार्बन, इनऑर्गेनिक मेटल्स। सो 25 चिल्ड्रन आंसर भी करेक्ट, एमोनियम सल्फेट इज NH4 होल ट्वाइस SO4, एंड आई विल गेट द लीडर्स बोर्ड एंड देन वील बी स्विच ओवर टू आर क्लासेस। सो इट इज गेटिंग शिफ्टेड, आई कैन सी साध, रोमित, इशिता, एनिस, गायत्री, तपस्या, संयुक्ता, यश, जया, हर्षील। सो साध इज फर्स्ट बट संयुक्ता सेकेंड, इशिता थर्ड, देन फोर्थ एनिस, फिफ्थ रोमित, देन गायत्री, तपस्या, यश, जया, जय जय एंड हर्षी। वेरी गुड, एंड अदर्स मस्ट हैव ऑल्सो डन गुड। उनका नेट नहीं चल रहा होगा बट अच्छा उन्होंने भी किया होगा। नाउ वी आर स्विचिंग ओवर टू आर सेशन। यस, 1 मिनट, नाउ कम नेक्स्ट। सो दिस वॉज डन, या वी हैव डन दीज क्वेश्चन, नाउ कम्स, ये भी हो गया, अब फिर कॉपी लेकर बैठो, सॉल्व करने वाला क्वेश्चन है फॉर्मूला। अब थोड़ी देर मैम चैट नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ एक्सप्लेन करेंगे। यस, फॉर्मूला फॉस्फेट, फॉर्मूला ऑफ फॉस्फेट ए इज, कम ऑन, फॉर्मूला फॉस्फेट ए इज APO4, देन फॉर्मूला ऑफ इट्स सल्फाइड एंड हाइड्राइड वुड बी, आपने ऑप्शन में बताना है। देखो आई विल एक्सप्लेन यू हाउ, नहीं पता ये क्या है। PO4 की वैलेंसी कोई बताएगा कितनी है, फॉस्फेट की वैलेंसी कितनी है, ये क्वेश्चन 10th के बच्चे भी नहीं कर पाएंगे लेकिन आप अभी कर लोगे। फॉस्फेट की वैलेंसी कितनी है ये बता दो बस जल्दी से, कीप ऑन आंसरिंग फास्ट। फॉस्फेट की वैलेंसी कितनी है, सादिक इज द फर्स्ट वन एंड काशिफ सात जामिल, इट इज 3। सो ए की भी वैलेंसी 3 रही होगी तभी तो फॉर्मूला APO4 बना, अगर इसकी 2 होती, अगर ए की वैलेंसी इफ ए 2 होता
इट वुड हैव बीन ए थ्री पी ओ फोर ट्वाइस, अगर ए टू होता। आपको फॉस्फेट पता है, फॉस्फेट के थ्री है तो ए की बैलेंसी कितनी होगी? थ्री। वेरी गुड, योर आंसर इज करेक्ट। अब ए की बैलेंसी थ्री है, सल्फाइड एसओ थ्री। सल्फाइड की बैलेंसी आपको याद होनी चाहिए टू, राइट? एंड हाइड्राइड बैलेंसी वन। चिल्ड्रन प्लीज एक्सक्यूज मी फॉर माई थ्रोट, आई हैव अ वेरी बैड कॉफ द मोमेंट आई स्टार्ट स्पीकिंग, सॉरी। सो यस, सो व्हाट विल बी द फॉर्मूला? अगर ए की बैलेंसी हमें यहां से पता चल गई थ्री, सल्फाइड की टू है, तो फॉर्मूला क्या होगा? ए टू एस ओ थ्री होल थ्राइस, दैट इज ऑप्शन सी। हाइड्राइड ए की वैलेंसी थ्री, एच की वन, सो ए एच थ्री। सो हेंस योर आंसर इज ऑप्शन सी। आई होप इट इज क्लियर टू ऑल। सबको समझ आया? दोबारा से रिवाइज करके देख लेना। ओके, नाउ एनी मेटल फ्रॉम इट्स ऑक्साइड एक्स टू ओ थ्री, इससे आपको क्या पता चलता है कि एक्स की वैलेंसी कितनी है और ओ की कितनी है? ऊपर में लिखो एक्स की वैलेंसी कितनी। व्हाट इज द वैलेंसी ऑफ एक्स? आई एम नॉट आस्किंग द आंसर, आई एम आस्किंग व्हाट इज द वैलेंसी ऑफ एक्स। क्रॉस थ्री, ऑक्सीजन की वैलेंसी क्रॉस टू। एंड मेटल वाई फॉर्म इट्स ऑक्सलेट वाई टू सी टू ओ फोर वन, इससे क्या पता चलता है? वाई की वैलेंसी वन, ऑक्सलेट आयन की वैलेंसी टू। सी टू ओ फोर इज ऑक्सलेट। सो व्हाट इज द सम ऑफ वैलेंसी ऑफ एक्स प्लस वाई? व्हाट विल बी योर आंसर? वेरी गुड, योर आंसर इज फोर। थ्री प्लस वन फोर। सो मजा आया ये वाले नए क्वेश्चंस करके? आई एम वेरी मच श्योर सेवेंथ एट नाइन में किसी ने ये वाले क्वेश्चंस नहीं किए होंगे, अनलेस एंड अंटिल यू वर स्टडिंग इन सम स्पेशल बैच लाइक जेएस बैच ऑफ वेदांतु। यस, सो एक बात थम्स अप फॉर द सेशन। यस, नाउ कम्स इफ एनी कंपाउंड, इफ एनी कंपाउंड ए एक्स बी वाई, थोड़ा ज्यादा सोचने वाला क्वेश्चन है, कॉपी पर लिखो, कोई जल्दी नहीं है। तो सबसे पहले देखते ही इसकी वैलेंसी लिख लो। इसकी वैलेंसी क्रॉस में लिखी है तो व्हाट विल कम ओवर हियर? वाई। इसकी वैलेंसी एक्स इधर लिखी, व्हाट विल कम ओवर हियर? एक्स। सो दीज आर द चिल्ड्रन ओलंपियाड क्वेश्चंस, राइट? यश, आई एम सेइंग जेएस बैच की आपने कहीं पे भी जूनियर साइंस ओलंपियाड, मतलब अनलेस एंड अंटिल कोई कुछ हायर नहीं पढ़ रहा होगा, अगर आज आपने ये सेशन कर लिया, कल को आप ये आंसर कर दोगे। बट आई एम वेरी मच श्योर अभी तक ये क्वेश्चन डिस्कस नहीं हुए होंगे। इज हैविंग वैलेंसी वाई नाउ इज गिवन इन विच ए इज अ मेटल। ऑब्वियसली पहले हम मेटल को लिखते हैं और ये हमारा नॉन मेटल है, राइट? सो देन फाइंड मैग्नीट्यूड ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, इट इज चार्ज विच इज प्रेजेंट इन दिस कंपाउंड। यस, वॉट विल बी द चार्ज? नहीं बता पाओगे। अब एग्जाम्पल में मैं देती हूँ, नहीं आंसर नहीं आ रहा किसी का भी, ठीक अभी तक तो नहीं आया। अगर मैंने आपको लिखा Al2O3 रुको बताते हैं, एग्जाम्पल समझो प्लीज, एग्जाम्पल समझो। अगर मैंने लिखा Al2O3, ध्यान से तसल्ली रखो, टाइप नहीं करो, स्टॉप टाइपिंग, स्टॉप टाइपिंग, स्टॉप टाइपिंग। अगर मैंने लिखा है Al2O3, अभी तक सिर्फ संयुक्ता का आंसर ठीक आया। Al2O3 में एल्यूमिनियम की वैलेंसी 3 है, ऑक्सीजन की 2 है, बट एल्यूमिनियम के कितने एटम्स हैं इसमें? हाउ मेनी आयंस? 2 आयंस। और ऑक्सीजन के कितने हैं? ओ के कितने हैं? 3 आयंस हैं, 2 चार्ज वाले, राइट? 3 आयंस हैं, 2 चार्ज वाले, इजंट इट? 3 आयंस हैं, 2 चार्ज वाले, और 2 आयन से इधर 3 चार्ज वाले, राइट? सो व्हाट इज द चार्ज प्रेजेंट इन दिस कंपाउंड? व्हाट इट विल बी? इसमें चार्ज कितना हुआ? 2 3s आर 6, 3 2s आर 6, प्लस का 6 माइनस का 6, तब वो कैंसिल होके 0 हुआ। सो चार्ज यू विल गेट बाय मल्टीप्लाइंग। हो सकता है सबको समझ नहीं भी आया हो, बट आई थिंक सो यू हैव अंडरस्टूड
इट्स Al2O3 के एग्जाम्पल से समझो कि एल्यूमिनियम की वैलेंसी थी 3 और ऑक्सीजन की वैलेंसी थी 2 माइनस का, तो ऑल टुगेदर चार्ज कितना हुआ, चार्ज कितना हुआ 6। यू आर नॉट आस्क प्लस और माइनस, राइट? सो गॉट इट? द नेट चार्ज ऑन कैटायन और एनायन इज XY। नाउ लेट्स गो, वी हैव टू राइट द वर्ड इक्वेशंस। हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन गिव हाइड्रोजन क्लोराइड, इसको हम इक्वेशन में कैसे लिखेंगे? हाइड्रोजन, यू ऑल्सो राइट डाउन इन योर कॉपी, जरूरी नहीं कि आप चैट पर लिखो, यू आर लर्निंग, सो राइट डाउन Cl2। व्हाट विल बी द प्रोडक्ट फॉर, टेल मी व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड। या देयर इज वन मोर मेंटी, बेटा डोंट गो क्रेजी फॉर मेंटीज, होगी वो भी, बट उससे पहले जरूरी है सीखना। मेंटी लेना तो बहुत आसान है, टेस्ट तो कोई भी ले सकता है, पहले सीखना है HCl। नाउ देर आर टू एटम्स ऑफ हाइड्रोजन, टू ऑफ क्लोरीन। आई कैन नॉट राइट H2Cl2 रॉन्ग, आई कैन नॉट राइट HCl2 रॉन्ग। फॉर्मूला रिमेन्स HCl ओनली। टू बैलेंस दिस टू आई कैन राइट टू एज अ होल, मीन्स देर इज वन मॉलिक्यूल ऑफ HCl, वन मॉलिक्यूल ऑफ HCl मेक्स टू मॉलिक्यूल्स ऑफ HCl। सो वन मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोजन प्लस वन मॉलिक्यूल ऑफ क्लोरीन विल गिव यू टू मॉलिक्यूल्स ऑफ HCl। बिकॉज लॉ ऑफ कंजर्वेशन सेज दैट मास कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, लेफ्ट हैंड साइड का मास राइट हैंड साइड के बराबर रहना है। यस, एंड क्लोरीन का एल, यस टाइपिंग में आप लिख सकते हो, बट अदरवाइज एच और क्लोरीन इज रिटन लाइक दिस, बट हियर यू कैन नॉट राइट इट, सो यू राइट इट विद द स्मॉल लेटर्स, यहां पर चलता है। सो टू राइट एन इक्वेशन वी फर्स्ट राइट द फॉर्मूला ऑफ द रिएक्टेंट देन प्रोडक्ट एंड देन वी स्टार्ट बैलेंसिंग देम विद प्लस और माइनस। सम मोर एग्जाम्पल्स लुक हियर। अब आप ही लोगों ने फॉर्मूले का टेस्ट दे दिया, तो मैं मानती हूं कि सबको फॉर्मूले आते हैं। अब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लिखना है, आप यहां पर मत लिखो, कॉपी में लिखो, फिर मुझे चेक करके बताना कि आपने सही लिखा। कैल्शियम एंड हाइड्रोक्साइड, अगर फॉर्मूला नहीं याद आ रहा है तो कैल्शियम एंड OH, वैलेंसी कितनी है 2 और 1। सो आपको समझ आया, मैम ने पहले वैलेंस सिंबल्स याद करने बोला, फिर वैलेंसी याद करने बोला, फिर फॉर्मूले की प्रैक्टिस करने बोला, उसके बाद हम फॉर्मूले लिख पाएंगे। सो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इज COH होल ट्वाइस बिकॉज कैल्शियम की वैलेंसी 2। कार्बन डाइऑक्साइड ऑल ऑफ यू नो, गिव यू कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3, दोनों की वैलेंसी 2 है, कैल्शियम की 2 कार्बोनेट की 2 CaCO3 प्लस वाटर H2O। यस, नाउ जस्ट सी वाटर आपको लिखना था। नाउ लेट अस काउंट, कैल्शियम इधर कितना है 1 1, कार्बन 1 1, ऑक्सीजन कितनी है इधर 2 और 2 4, प्लीज सी इट इज 2, सो 2 और 2 4, सो हियर ऑल्सो 3 और 1 4। इफ यू आर लुकिंग एट माई पेन, इफ यू आर लुकिंग एट माई फिंगर, माई पॉइंटर, देन ओनली यू विल बी एबल टू डू। एंड वॉट इज लेफ्ट, हाइड्रोजन ट्वाइस है ना, तो हाइड्रोजन कितनी है 2, तो यहां पर 2 हाइड्रोजन आ गई। सो बैलेंस हो गई इक्वेशन। ओके नेक्स्ट, तो सोडियम प्लस वाटर, सोडियम प्लस वाटर विल गिव यू एन, सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन, आई वॉन्ट द प्रोडक्ट। यस, सोडियम हाइड्रोक्साइड दोनों की बैलेंसी कितनी है, लिथियम सोडियम पोटेशियम सबकी वैलेंसी 1, हाइड्रोक्साइड क्लोराइड की वैलेंसी 1, सो फॉर्मूला इज NaOH, राइट? आस्था, रोहन, एवरीबडी राइट? प्लस हाइड्रोजन। चिल्ड्रन डोंट लूज द इंटरेस्ट कि मैम तो हमें देख नहीं रहे हैं, हमारी तरफ ध्यान नहीं जा रहा, मेरा नाम नहीं लिया। आप सीखने पे जोर दो कि मैम ब्लैक बोर्ड पर पढ़ा रहे हैं, आज आपने इक्वेशन सीख के जाना है। नाउ सोडियम की वैलेंसी कितनी है 1, राइट? नाउ लुक एट हाइड्रोजन, 2 और 1 3 हो गया, जबकि हाइड्रोजन का ऑड नंबर नहीं हो सकता, हमें उसको इवन करना पड़ेगा, बिकॉज यहां पर 2 है, हम यहां पर कुछ भी मल्टीप्लाई करेंगे वो इवन होगा। सो मैंने यहां पर 2 लिख कर देखा, हिट एंड ट्रायल।
two twos are four hydrogen. So two, I cannot change this. I write two over here. So meri hydrogen balance hogi. Now I have to see sodium. Sodium naraz ho gaya. Ki idhar two kar diya, main akela reh gaya. So humne sodium bhi two kar diya. Oxygen, yahan par two hai. Yahan par bhi two hai. Ab sab khush hai. Left hand side is equal to right hand side. Equation is balanced. So don't you feel happy ki yes, you can write the equation now. It was not balanced. So to balance it, I will write 2H2O, 2NaOH and 2Na. So this is the balanced equation. So my class 5 children, Anis and Rohit are also, Romit are also writing the equation. I'm happy for them. Saad Jamil also. Zinc. Zinc. Jaldi likho. Zinc. Zinc. Plus silver nitrate. Ab bologe ma'am Argentus ki Argentic. It is silver nitrate. Generally Argentus hi banata hai. I'll help you. Silver ka plus 1 and nitrate ka bhi 1 valency, minus 1 hoti hai. So silver nitrate ka formula is AgNO3. What is the reaction? Yes, Sadik. Sadik, aap log ka to banta hi hai kyunki 7th aur 8th mein ho. 7th 8th walo ke liye to high time hai. Fifth, sixth wale chote bachon ko thoda sa push karna padta na, aap to great kar hi rahe ho. Okay? So they are sitting with you, so they need a little more pump, right? You need more pump when 10th class ke bachon ke sath aap compete karoge tab aapko pump milega. Pump for all, because all of you are good, that is why you are here. Dekho abhi strength girti ja rahi hai. So you get zinc nitrate plus silver, but it is it correct? Is zinc nitrate correct? Very good. Saad ne sahi formula likha. Zinc ki valency 2 hai, so it will come twice. इसको बैलेंस करने के लिए आई विल राइट टू हियर. इसको बैलेंस करने के लिए आई विल राइट टू ओवर हियर. सो यू गेट इट. नाइट्रेट को बैलेंस करने के लिए टू हियर. इस टू को बैलेंस करने के लिए आई राइट टू ओवर हियर. वेरी गुड. नाउ कम्स, इसके बाद एकदम मेंटी आने वाला है. ये लास्ट क्वेश्चन है प्रैक्टिस का. एल्यूमिनियम प्लस कॉपर क्लोराइड CuCl2, फिर बोलोगे क्यूप्रस या क्यूप्रिक. क्यूप्रिक will give you aluminium chloride plus copper. Aluminium chloride plus copper. CuCl se bhi likh sakte hai, CuCl2 se bhi likh sakte hai. Sorry, it was, this is written wrong. This is a misprint. It is the sulfate likha gaya yahan par. Yes. So, agar aap aluminium ka CuCl ke saath likh rahe ho, to aapko milega aluminium chloride, yes, AlCl3, 3Cl karke, plus 3Cu, copper ka precipitate, right? So let us move to the mentee again. Come on, let us move to the mentee. And after this mentee, next session of this will be day after tomorrow. Motion mein se quiz hai, physics ka quiz hai. या फिर ऐसे करते हैं, परसों इसी को कंटिन्यू रखते हैं, इसी सेशन को कंटिन्यू रखते हैं, राइटिंग ऑफ इक्वेशंस एंड देन फिजिक्स क्विज विल हैव ऑन मंडे. सब लोगों ने मोशन चैप्टर पढ़ा है तो मोशन का क्विज मंडे को होगा. फ्राइडे विल बी द सेशन ऑफ राइटिंग ऑफ इक्वेशंस 245. 245 पर सर्च कर लिया करो, जरूर कुछ इंपॉर्टेंट आ रहा होगा. 2893 6245. मेंटी कोड इज 2893 6245. कम ऑन, स्विच ओवर टू द मेंटी कोड 2893 6245. यस, कम ऑन क्विक. छोटे से 5 क्वेश्चंस का क्विज है. यस, ओ यस, सॉरी आई फॉरगॉट टू चेंज द साइज. या थैंक्स फॉर रिमाइंडिंग. Come on, entry fast, quick. Okay, so let us enter. Question number 1, 2893 6245 is the mentee code. The correct chemical equation for given word equation, lead nitrate,
plus potassium iodide will give lead iodide plus potassium nitrate. सबसे पहले फॉर्मूला चेक कर लो, उस इक्वेशन को पकड़ो, तो दो उसमें से डिलीट हो जाएंगी, उन दो में से आपको चूज करना है विच इज द आंसर. अगेन आपको सारी वैलेंसीज याद होनी चाहिए. यस, लेड की वैलेंसीज हाउ मच, कम ऑन, लेड वैलेंसी. ऑल्दो द इक्वेशन इज नॉट बैलेंस्ड, अभी हम सिर्फ फॉर्मूले से इक्वेशन लिख रहे हैं, अभी हमने उसकी बैलेंसिंग नहीं करी है. हम यहाँ पे बैलेंसिंग की बात नहीं कर रहे हैं, अभी इक्वेशंस आर नॉट बैलेंस्ड. यस, इक्वेशंस आर नॉट बैलेंस्ड क्योंकि अभी बैलेंसिंग सिखाया नहीं है ऑफिशियली, अभी बैलेंसिंग का अलग सेशन होना है. बट यस, अगर कोई वर्ड इक्वेशन है तो उसको हम फॉर्मूले में कैसे पुट अप करेंगे, वर्ड इक्वेशन को फॉर्मूला में कैसे रखेंगे. ओके, सो 17 चिल्ड्रन आंसर्ड मी करेक्ट. एक्चुअली KNO3 फॉर्मूला ठीक था, तो उसके बाद लेड आयोडाइड PbI2 बनेगा क्योंकि यस लेड की बैलेंसी 2, आयोडीन की बैलेंसी 1. सो मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 2. यस, करेक्ट केमिकल इक्वेशन फॉर कैल्शियम कार्बोनेट गिव्स कैल्शियम ऑक्साइड प्लस कार्बन डाइऑक्साइड. कैल्शियम कार्बोनेट गिव्स कैल्शियम ऑक्साइड प्लस कार्बन डाइऑक्साइड. बेसिकली यहां पर आप लिख भी नहीं रहे हो, आपका फॉर्मूला राइटिंग चेक हो रहा है, आपका बैलेंसी चेक हो रहा है. यस, अगर आपको फॉर्मूला राइटिंग आता है तो बैलेंसिंग तो आ ही जाएगी लिखनी. ओके, यस, कम ऑन. ओके, यस यस यस, थैंक यू सादिक. सादिक, यू आर अ ग्रेट लर्नर. एवरी वन, ऑल दोज हु आर हियर, दे आर द ग्रेट लर्नर्स. कम ऑन. यस तपस्या, कम ऑन. आई एम हैप्पी टू सी एवरीबडी इज ट्राइंग टू गिव द आंसर एंड दैट टू इन सच लेस टाइम. सो डू नॉट आंसर रॉन्ग हियर. एंड यस, ऑप्शन सी वॉज करेक्ट. ओनली आई कैन सी 10 children have done it wrong, rest have done it correct. It was CaCO3. On heating will give calcium oxide plus carbon dioxide. So I get Srishti, Anant, Tapasya, Saad, Ojas, Anis, Advait, Gayatri and Harshini. Very good. So Srishti is coming up, see. Now 3 more questions left, come on. 3 more questions left, 2, 8, 9, 3, 6, 2, 4, 5. Nitrogen plus hydrogen will give you ammonia, the chemical equation given that its word equation is. N2 plus H2 will give you NH3. So N2 plus H2 gives you NH3. How? How do you do it? Yes, very good, Ishita Baga. But 11th is also very good, very good. N2 plus 3H2 will give you NH3. Wo thoda thoda net ka bhi issue ho jata hai sometimes. Soch ke karo, koi baat nahi. Yes, isko NH3 is what in words? Yes. Come on. And this should go correct for everyone. This should go correct for everyone. 100% correct. Oh, Srishti, but you were the winner today. Koi baat nahi. Humko seekhna hai. Arre, Anis, gadbar kar diya, Shreshth. Please, no answers leak. No cheating. No leaking of the clues. Clues nahi batana hai. Ammonia is NH3, first equation correct. Nitrogen plus hydrogen gives ammonia, and ammonium is NH4. Ammonia is NH3, ammonium is NH4. Next comes question number 4. 2, 8, 9, 3, 6, 2, 4, 5. Word equation sodium hydroxide, pakdo formula sodium hydroxide ka, plus हाइड्रोजन क्लोराइड. दो फॉर्मूले पकड़ लो, आपको आंसर मिल जाएगा. सोडियम हाइड्रोक्साइड प्लस हाइड्रोजन क्लोराइड गिव्स यू सोडियम क्लोराइड प्लस वाटर. यस, हाइड्रोजन क्लोराइड जब ड्राई होता है तो हाइड्रोजन क्लोराइड बोलते हैं, और जब वो एक्वस फॉर्म में है, वाटर में है, तो उसको एसिड बोलते हैं. सो इफ यू कैच अप द फॉर्मूला करेक्ट, यू विल रीच टू द राइट प्लेस. Catch up the formula correct, you will reach to the right place. And you are reaching. I can see the fingers moving. Yes. Very good. Yes. And my suggestion to all is, bache, ab next coming batches mein, aise nahi hoga ki kisi ko bhi Volt ke Vedantu Olympiad school ke batches mil jayenge.
सो अगर आपकी बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस है, फर्दर बैचेस चाहिए, आपको वोल्ट देना है. एक वोल्ट तो 29 जनवरी को ही हो रहा है, फेब्रवरी में भी होगा. सारे पुराने सेशंस रिवाइज करके अच्छे से वोल्ट देना. ऑप्शन डी करेक्ट, इट वॉज एन ए ओ एच प्लस एच सी एल विल गिव यू एन ए सी एल प्लस एच टू ओ. यस एंड लास्ट क्वेश्चन, या इट इज बाइटिंग कोल्ड मीन्स आई कैन से द मोस्ट कोल्ड डेज ऑफ लास्ट येस्टरडे एंड टूडे, वेरी वेरी कोल्ड एंड दैट इज वाई माई हेल्थ नॉट इम्प्रूविंग आफ्टर कमिंग फ्रॉम मुंबई. इट हैज बीन 10 डेज टेकिंग हैवी मेडिसिन. आई वॉज बेटर इन मुंबई. When calcium carbonate reacts with hydrogen chloride to form calcium chloride carbon dioxide in water, then its chemical equation is. When calcium carbonate reacts with hydrogen chloride, catch calcium carbonate. Formula padho jaldi se. Catch calcium carbonate. Catch hydrogen chloride. It will form calcium chloride. Agar aapne reactants ka formula sahi pakad liya, to aapko react प्रोडक्ट्स भी सही मिल जाएंगे. नो इशिता, आंसर नहीं लीक करना. नहीं, गलत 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 आंसर बता दिया. यस एनएस एंड यस यू आर राइट इशिता, फर्स्ट आंसर वाज करेक्ट. आपको ट्रिक पता चल गई कि फॉर्मूला कहां से देखना है. साध तपस्या ओजस एनएस अद्वैत संयुक्ता गायत्री सुयश अंशुल आर्यमान एंड मेनी मोर. अपने 11th, 12th, 13th वाले भी रैंक लिख दो. सो यस, Saad is at 4,833 points. That is very, very good. He's a child of class 6 doing really great. So, thank you so much. Everybody has done well. And even if you are not on the leaders board, even if your questions are not correct. Very good, Ishita. Very good. Wo fraction of seconds ka farak hai net ka. But I hope it was a good learning. Should we proceed with writing of chemical equations on Friday also? One more session? Very good. Very good. Wonderful. Amazing. कितने लोगों को एक और सेशन चाहिए या राइटिंग ऑफ इक्वेशंस का? एक नहीं, दो तीन और मिलेंगे. केमिस्ट्री इतनी आसान हो जाएगी आपके लिए. हाउ मेनी ऑफ यू वुड नीड मोर सेशंस? आपको ऐसे ट्रिक्स बताएंगे कि आप 11, 12 तक के रिएक्शंस खुद लिख लोगे. इनऑर्गेनिक का मेजर पार्ट आता है जब बच्चे 11, 12 में जाते हैं, वो कर ही नहीं पाते. सो यू ऑल विल बी लर्निंग, जस्ट कीप ट्रस्ट एंड कीप कमिंग रेगुलरली. सो फ्राइडे वी आर मीटिंग एट 2:45 अगेन. Thank you so much. Wonderful. You all are lovely. Good. God bless you.